तो आज मैं अपने गार्डन में ऐड कर रहा हूँ ये मधुमालती का प्लांट। अभी तक मेरे पास मधुमालती नहीं था, इसको मैं नर्सरी से 50 रुपए में लिया। एक बार आप इसकी रूट चेक करो, कितनी भयंकर तरीके से ग्रो बैग को फाड़ के निकल चुकी हैं। तो अब जल्दी से इसको अपने गार्डन में ऐड करता हूँ, इसका ग्रो बैग रिमूव करता हूँ। इसका ग्रो बैग रिमूव करने में देखो कितनी बुरी तरीके से फट के निकल रहा है, रूट इतनी भयंकर तरीके से फाड़ के निकल चुकी है। तो ग्रो बैग तो रिमूव कर लिया, मैं इसको इस प्लास्टिक के पॉट में लगा रहा हूँ। तो ये है बिफोर कंडीशन और ये है आफ्टर कंडीशन। मैंने लगभग सारी सॉइल रिमूव कर दी क्योंकि इसकी रूट इतनी भयंकर तरीके से बाहर निकल रही थी। मैंने रूट को एडजस्ट करा, फिर ऊपर से इसमें सॉइल ऐड करा, आराम से धीरे धीरे और हाथों से एडजस्ट करता हुआ चला, जिससे कि रूट अच्छी तरह फैल जाए। तो ये कंप्लीटली लग चुका है। एक्स्ट्रा सॉइल और मैंने थोड़ी सी ऐड कर दी क्योंकि इसमें ओवर वाटरिंग नहीं होनी चाहिए। प्लास्टिक के पॉट में ओवर वाटरिंग से प्लांट बहुत जल्दी खराब हो जाते हैं। तो मैंने बिल्कुल कसर पूरी कर दी इसकी। अब अपना प्लांट एक बार रेडी हो चुका है, आप इसकी एकदम फाइनल कंडीशन चेक कर सकते हो।